रेस करके दिखा तो जब मैं खेल रहा था तब एक पॉइंट के बाद इसमें एक अपडेट आया तो उसके बाद ये रेस में कोर्स कंप्लीट कर लेता हूँ। यार पूरा एक बार कोर्स कंप्लीट कर लेता ना। हरा के छोड़ता हूँ ना, देख लेना।
निशानी नहीं मिल रही यार। मैं डिज़ाइन से देख सकता हूँ कौन सी कार है, लेकिन उसका मॉडल कौन सा वो नहीं देख पाता। मुझे लगा रेस है इसलिए मैं खेल रहा था, मुझे बाद में पता चला कि ड्रिफ्ट है। यार बहुत बार हक दिया हो ना, क्या करे। और एक बार इस बार क्लीन रेस दूंगा, देख लेना। कंप्लीट लास्ट में बहुत बहुत बैंड बची। और मुझे एक नई कार मिल गई, ऑडी। ऑडी फैंस के लिए मैं एक बार ये कार चलाऊंगा। फुली मॉडिफाइड तो थी, लेकिन अभी
और एक रेस और डिफेंस के लिए। और एक बार खेल लेता। फेवरेट कार, हाँ मुझे निसान GTR के अलावा और एक कार पसंद है। एक बार आपको दिखाता हूँ वो कार। निसान से मैं R34 लेने की कोशिश करूँगा। सबको टिकट लगे इसलिए दोनों रेस करके
सीरियस मोड से क्लीन रेस पर गया था। ठीक है, ऑडी से ऑडी लूँगा। रफ किक टेस्ट कर लेता हूँ, कार टेस्ट लेता हूँ। ऑडी से अभी कार लेंगे, देख लेना। ऑडी R8 Coupe V10 ऑडी से ऑडी। सेम कार्ड से हारा नहीं हो, जीता हो।
शायद लास्ट रेस होगी। सानिया फिर से अभी चालू कर रहा हूँ। दूसरी बार चालू कर रहा हूँ जो अभी वो पूरी रेस करके अभी चालू किया, रिस्टार्ट किया। अभी देखना वो सारा अभी तक सेव किया था ना, वो चला जाएगा। अगर रह गया तो अच्छा है। नहीं रह गया, नाइस नाइस नाइस। चेक कर लेता हूँ, मुझे इसमें ट्रस्ट नहीं है, मैं एक बार चेक करूँगा। बस